हेलो दोस्तों, खांसी ने तो मेरी हालत खस्ता कर दी थी। ऐसे लग रहा था जैसे कोई गले में जिम लगा रहा हो। फिर मैंने सोचा डॉक्टर वाक्टर को छोड़ो, आज देसी इलाज का तीर मारते हैं। बाहर से ले आया था एक में तगड़ी जड़ी बूटी। घर पहुंचकर मैंने उसे तवे पर खिल करना शुरू कर दिया। लग रहा था जैसे मैं तवा हूं और दुनिया मुझे कद्दूकश कर रही हो। खिल करने के बाद मैंने उसे खूब पीसा, इतने प्यार से पीसा लगे कहीं दवाई मुझसे शादी न मांग ले। और फिर थोड़ा शहद मिलाकर आखिर कर दवाई तैयार कर दी, क्योंकि बिना शहद के खाई नहीं जाएगी। जैसे ही चखा भाई ऐसे लगा गले में कांटे घुस गए हों। एक सेकंड के लिए लगा ये दवाई नहीं ये कुछ सजा है। पर ट्विस्ट वहीं, थोड़ा टाइम बाद खांसी गायब और मैं बोला देसी इलाज जिंदाबाद। आप भी